हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे आपको सर्दी खांसी की वजह से जो बुखार होता है और सर्दी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा प्रयोग हम बताएंगे आपको शहद का प्रयोग काफ़ी समय से यानी पुराने समय से ही सर्दी जुकाम और खांसी की वजह से जो बुखार आ जाता है उसके लिए प्रयोग किया जाता रहा है। तो ये काफ़ी अच्छा प्रयोग है, इसको हम आज बताने वाले हैं आपको। तो ये प्रयोग आप ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में हमें इसके रिजल्ट भी ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, सर्दी की वजह से जो खांसी होती है और उसकी वजह से जो बुखार हो जाता है उस पर आप ये प्रयोग कर सकते हैं। 1 चम्मच आपको शहद लेनी है और 1/4 चम्मच यानी कि जितना आप शहद लेते हैं उसका 1/4 चम्मच आपको पीसी हुई पीपल लेनी है। पीपल को आप इसको मिला लीजिए और रोज़ आपको 3 बार इसको खाना है, यानी कि शहद को आपको चम्मच में लेके चाटना है इसको मिलाकर। तो इससे आपको सर्दी खांसी और जो बुखार उसकी वजह से आता है उसमें आपको राहत मिलेगी और ये काफ़ी कारगर नुस्खा है। फ्रेंड्स, इसके साथ ही 1 चम्मच शहद में 1/4 चम्मच यदि आप नमक मिलाकर 3 बार अगर आप इसे चाटते हैं तो इससे भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी और सर्दी जुकाम और खांसी में ये काफ़ी कारगर नुस्खा है। तो फ्रेंड्स, ये दोनों ही प्रयोग आप कर सकते हैं जो भी आप को अच्छा लगे, और ये काफ़ी कारगर नुस्खा है। और जैसे कि आप जानते हैं कि शहद की जो प्रकृति होती है थोड़ा सी गर्म होती है, तो सर्दी जुकाम के लिए काफ़ी अच्छी औषधि है। और बच्चों के लिए भी शहद का प्रयोग उनकी दवाई के रूप में किया जाता है जब भी उन्हें सर्दी या जुकाम होता है। तो ये काफ़ी अच्छा प्रयोग है और ये बड़ों के लिए भी काफ़ी कारगर है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को जरूर ऑन कर लें ताकि जब भी मैं इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ तो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।